वैसे सोचा है एक दिन कि अपने सारे सपने पूरे कर लेंगे। वो जो ख्वाहिशें हैं उन ख्वाहिशों को भी पूरा करेंगे और जो हमारे अपने हैं उनके सपनों को भी पूरा करेंगे। लेकिन तब तक एक लंबी लड़ाई है और हम लड़ेंगे आखिरी दम तक, जब तक कि जिंदगी खुद ना कहे कि हाँ चैंपियन जीत गए हो तुम।